ना घमंड रखती हूँ ना गुरूर रखती हूँ, बस रखती हूँ तो पैसे रखती हूँ, वो भी जेब में, क्योंकि कहीं पे भी निकलो तो सिर्फ खर्चा लगता है, घमंड और गुरूर नहीं, समझे? पैसा कमाओ पैसा, दुनिया पैसे से चलती है, घमंड और गुरूर से नहीं। जो घमंड किया वो भी घर में, जो गुरूर किया वो भी घर में। हाँ, पैसा है तो उसके पीछे पीछे दुनिया चलती है।